आप सभी को मेरा नमस्कार। मेरा नाम डॉक्टर मनीष कुमार गहलोत, नोबल आयुर्वेद से बीकानेर, राजस्थान। आज हम आपके सामने एक नया केस लेकर आए हैं, ऑस्टियोआर्थराइटिस, और जिससे हम संधिवात बोलते हैं आयुर्वेद की भाषा में। तो अपने साथ हैं कानूराम जी, और उम्र उनकी है 62 साल। इन्होंने मतलब काफ़ी चिकित्सा ली, लेकिन इनको आराम नहीं मिला। बाकी सब इनसे ही जानते हैं, यही बताएंगे कि क्या सच है क्या झूठ है। हाँ, तो कानूराम जी, आप बताइए क्या क्या मतलब आपको दिक्कत थी, और अब बताइए। मेरे चलने के अंदर ये जो घोड़ा है ये खड़ा नहीं हो जा ना बैठी था। जब मैंने सारी जगह फिर के दवाई ले ली, फिर भी कोई असर नहीं आया। अभी मैं ये दवाई ली है। ये वो जो दवाई आप कितने साल से ले रहे थे? 10 साल से। 10 साल से दवाई ले रहे थे, इनको कोई आराम नहीं आया। और अभी आप यहाँ से कितने टाइम से दवाई ले रहे हो? अभी 2 महीना हुआ है मेरे को। इनको अभी 2 महीने हुए हैं। 2 महीने के अंदर इनको काफी फर्क है। जो इनको बाकी बताइए, आप बताइए। और जो मतलब इन्होंने बताया था कि जो अपने जोड़ों से आवाज और आती थी, ये सब घुटनार में दर्द हो तो ढकनीर में भी कड़कड़ की आवाज आती, लार जी नाड़ा है ए भी दुखती, सारी जगह दर्द रहे तो गोडा में खड़ो हो रही। तो आज हमारे बहुत काफी फर्क है। तो मतलब इनको आयुर्वेद से काफी मतलब कहते हैं कि आयुर्वेद देरी से कार्य करता है, ऐसा कुछ भी नहीं है। जो इन्होंने 10 वर्ष तक चिकित्सा ली थी उसमें कुछ आराम नहीं हुआ, और 2 महीने के अंदर इनको काफी हद तक आराम आ गया। बिल्कुल अब ये अपने आप को काफी अच्छा महसूस कर रहे हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे कि भाई सबको आयुर्वेद अपनाना चाहिए? मतलब जरूर साहब। मतलब आयुर्वेद का मान के ऐसा तो नहीं कि आयुर्वेद देरी से कार्य करता है, बिल्कुल मतलब नहीं, बढ़िया करता है काम। और शरीर के अंदर आपको कैसा लग रहा है मतलब दवाइयां लेने के बाद? अब आपको बाकी तंदुरुस्ती है, ताकत लगती है। हाँ। तो ये है, और बाकी हमें और भी ऐसे बहुत सारे केसेस डिस्कस करते रहेंगे समय समय पे। हमने पहले भी केस डिस्कस किया था जो पिंपल्स और युवान पीढ़ी का आयुर्वेद में बोलते हैं। तो कानूराम जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और ऐसे हम चाहते हैं कि सब लोग आयुर्वेद अपनाते रहें और आयुर्वेद को लेते रहें। और सबको आयुर्वेद कोई देरी से कार्य नहीं करता। आयुर्वेद काफी मतलब फास्ट रिलीफ देता है अगर हम उसका सही से पालन करते हैं और चिकित्सा लेते हैं। धन्यवाद आप सभी का।